अमीरी तो इतनी है भाई, जेब में हाथ डालो तो 6 करोड़ हाथ में आ जाते हैं। 6 करोड़? ना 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 ना, 150 रुपया। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? हेलो नैन्सी, एक बीर का बंडल और एक माचिस जल्दी से लेके अड्डे पे पहुंच। अच्छा बेटा, बीड़ी मंगाया जा रहा है। तेरे को बीड़ी मैं पिला रहा हूँ। तेरी मम्मी से बोल रहा हूँ। चल माय गॉड, मेरे मुंह से निकल गई भैया, मुझे कर दो। हम पहले ही बोले थे कि इन लोगों का ध्यान फुटबॉल पे नहीं होगा, इन लोगों का ध्यान कहीं और है लगा हुआ। गजब हो यार। बास्केटबॉल, हाँ मतलब बास्केटबॉल पे नहीं होगा। कहाँ रहता है ध्यान भाई? लड़की कितना मेहनत करी, ओलंपिक का तैयारी कर रही है और तुम्हारा ध्यान कहाँ है? हैं? शर्म नहीं आ रहा है तुमको थोड़ा सा भी? अरे कलवा, क्या हुआ? देखो ना भैया, हमारा बीबी कल रात में बोला कि पाइप खोल देते नहीं बजेगा। हमें तो लगा कि बहुत रोमांटिक हो रहा है, हमने भी बोला उतार दो, लेकिन उसने तो लाते लात बहुत मारा हमको। लड़कियां लड़कों से कम नहीं, ठीक है? हम लोग जो भी तुम लोग कर सकते हो हम लोग सब कर सकते हैं। अच्छा ठीक है। कोई और रील देख ले भाई, मैं तो काम पे जा रहा हूँ। भैया स्कूटिया का फोन आया है। तमीज से बोल, वो तेरी होने वाली भाभी है। लड़की के लिए आपने मुझ पे हाथ उठाया है। अरे बहन, तू समझ नहीं रही, वो सिर्फ एक लड़की नहीं है। वो कितना है क्या? तेरी मोहन भाई, हाँ, रात को हमें 50,000 रुपए मिला था, पर आँख खुल गया। अरे तो भाई तुमको उसको पहले बैंक में जमा करवा लेना चाहिए था, फिर उसके बाद आँख खोलना चाहिए था। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? आपको तो बहुत कुछ समझ लेता है, जैसे कि हम कुछ है ही नहीं। कहाँ हुआ भैया? शादी कर लिया तो हमको एक बार बुलाया भी नहीं, अब एनिवर्सरी है तो बार बार बुला रहा है। कौन? हमारा मम्मी पापा। है कोई मेरे से ज्यादा सुंदर? है? नहीं, मैं नहीं कह रहा, आप खुद ही बताओ, है मेरे से कोई ज्यादा सुंदर? ना, हम तो चूतिया है भाई। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? मैं देखूंगा भाई, मनाली चलेगा? छोड़ जाऊंगी भाभी, देख लो इसको। मैंने कहा छोड़ जाऊंगी तो मैं नहीं जाऊंगा। अबे साले, तुम मानो या ना मानो, तुम बदल गए। मैं नहीं बदला, विक्स की गोली लो, किस दूर करो। मतलब नहीं मानोगे ना? अब भाई तुम गोल पे ध्यान दो भाई, बॉल पे नहीं। क्या बताए यार, कैसा कैसे लोग है यार। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?